हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल रमजान बाइक रिपेयरिंग में। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो, हमारे पास जो है हीरो की एच एफ डिलक्स BS4 बाइक है। तो दोस्तों, इसका जो प्रॉब्लम है, इंजन में प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, कहीं मैकेनिक भाई जो है कंफ्यूज हो जाते हैं इंजन के नॉइज़ से लेके। तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले इसका नॉइज़ सुनाता हूँ, नॉइज़ सुनिए, फिर इसका प्रॉब्लम क्या है वो भी आपको मैं वीडियो में आगे बताऊँगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो, बाइक के इंजन से जो है बहुत सारा आवाज़ आ रहा है। और इसमें मेन प्रॉब्लम जो है दोस्तों, इसके साइलेंसर से कोई भी स्मोक नहीं कर रहा है, धुआं नहीं आ रहा है। और हमने बाइक को चला भी लिया, पिकअप भी सही है। तो दोस्तों, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, आवाज़ सुनिए किस तरह की है। तो दोस्तों, सभी चीज़ें सही रहने के बाद भी अगर बाइक जो है नॉइज़ करता है, आवाज़ करता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं हो रहा है कि इसके अंदर क्या क्या दिक्कत रह सकती है, ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इसको आपको ऑयल चेक कराता हूँ। आप समझोगे कि इसमें ऑयल नहीं, देखिए ऑयल जो है इसका लेवल भी सही है और ऑयल भी अच्छा है, इसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी नॉइज़ आ रहा है। ये देख सकते हो दोस्तों, इसके अंदर ऑयल भी अच्छा खासा निकला हुआ है। तो दोस्तों, इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसका इंजन खोल लेते हैं, इसका हेड ब्लॉक और इसका जो मैग्नेट, साइड का मैग्नेट और क्लच प्लेट वगैरह पूरा निकाल देते हैं, फिर दिखाते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि देख सकते हो, हम इस बाइक का जो है इंजन उतार लिया है। ये देखिए, यहाँ पर देख सकते हो इसके जो है गियर्स है, यहाँ पर हमारा क्रैंक है। और दोस्तों, इसके जो बेरिंग है, चेंबर वाले बेरिंग पूरी तरीके से ख़राब हो चुके हैं। ये देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर टाइमिंग चेन वगैरह है। और हमने हेड को पेट्रोल डाल के भी चेक किया तो हेड लीकेज नहीं है, हेड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, और हमारा पिस्टन भी सही है और इसके रिंग भी सही है। तो दोस्तों, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है। और हमारे जो कैमशाफ्ट की बेरिंग है, इसमें थोड़ा सा प्ले आया है, एक कैमशाफ्ट की बेरिंग भी नए इंस्टॉल करेंगे। और देख सकते हो दोस्तों, इसके चेंबर और क्लच प्लेट वगैरह सब सही है, पिकअप भी सही है, लेकिन इंजन में नॉइस आ रहा था। तो दोस्तों, मेन नॉइस जो ज़्यादातर आवाज़ आ रहा था वो आ रहा था हमारे इस क्रैंक का। तो दोस्तों, इस क्रैंक का मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। ये देखिए, प्ले तो आड़ा प्ले तो बहुत दिखा रहा है, और मैं आपको इसका क्रैंक में नॉइस कैसा आ रहा है वो अभी आपको मैं दिखाऊँगा। तो दोस्तों, देखिए आवाज़ किस तरह का आ रहा है। सबसे पहले आवाज़ देखिए, और क्रैंक रॉड को चेक करने का सही तरीका भी देखिए। नहीं आवाज़। तो दोस्तों, आपने आवाज़ तो देख लिया और कैसे चेक करना है ये तरीका भी देख लिया। तो दोस्तों, इसके अंदर जो है इसके क्रैंक के जो साइड बेरिंग आती है ये नए इंस्टॉल करेंगे, और इसकी जो क्रैंक रॉड की जो बेरिंग आती है पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी है, इसका रॉड भी नया डालेंगे। उसके बाद हमारे चेंबर के ये 3 बेरिंग और एक चेंबर के अंदर वाली ये वाली बेरिंग डालेंगे, इसको वेल्डिंग से निकाल लेंगे बाहर। और इसके वाल, ब्लॉक पिस्टन और इसके क्लच प्लेट भी और टाइमिंग चेन किट ये पूरा हम जो है नए इंस्टॉल करेंगे। क्योंकि दोस्तों, अगर आप एक बार इंजन खोलते हो तो आपके जो भी पार्ट बदलने हैं, पूरे पार्ट जो है बदलना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, एक बार खोलने से फिर से इंजन ना खोले, इस तरह से पूरा काम करिए। तो दोस्तों, इसका जो प्रॉब्लम था, मेन प्रॉब्लम जो था, क्रैंक रॉड की बेरिंग ख़राब हो चुकी थी, इसलिए जो है यह प्रॉब्लम। तो दोस्तों, यहाँ जो प्रॉब्लम है ये ऑयल की वजह से भी नहीं हुआ है, क्योंकि दोस्तों एक एक पार्ट जो है, बेरिंग्स वगैरह जो है ख़राब हो जाती है। अगर आप बाइक को अच्छा देखोगे फिर भी जो है इस तरह का प्रॉब्लम आता रहता है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे क्लिक करें, ताकि मैं जब भी कोई बाइक रिलेटेड वीडियो लाऊँ तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।